Hello dear students, welcome back to this YouTube channel of Heritage Public School. In this video we will discuss computers of class 9th, and in this video we will continue the same chapter of computers. The name of the chapter is software and its types. In the previous video we have already discussed the two types of software, and we have a detailed discussion on the system software, but in this video we will be discussing on the application software. But previously I was just telling you about on utility softwares, so there are some points which are left on the utility softwares. So firstly I would like to complete all these and then we will move to the application softwares. We were discussing on utility softwares in the previous video, so let's continue the utility softwares first. Utility softwares, I told you that these are the softwares or the programs that supports the smooth functioning of a computer. The proper maintenance of a computer helps by the utility softwares. Softwares or the utilities are specially designed to help the end user to manage and to tune the hardware and software to perform single task at a time. So with the help of utilities, softwares and the hardwares work together to perform a task very smoothly. So the utility softwares are the part of operating system itself. Even if there is no utility software on your computer system, computer can work. But if you want your computer to be work very smoothly, so for that you need utility softwares, and that comes in built application along with your operating system. And due to that, your computer becomes more reliable, and even it speeds for processing the information becomes very fast. Now I will tell you that what are the few examples of the utility software. In the previous video I already told you that the utility software helps us to manage our file and folder, to take the backup of the data, for the restoration of the system, for the compression and disk defragmentation. So here I will tell you some more examples of it and the functions of it, that utility softwares. There are some examples. The first one is the antivirus. As you all know, the antiviruses are the softwares. Those helps the user to use the antivirus in the computer system, and the with the help of the antivirus, we can detect and remove the viruses from our computer system. Some commonly antiviruses, you know, Kaspersky, Avira, Avast. So there are so many other antivirus softwares which are available in the marketplace and that you can buy and install in your computer system for the smooth functioning of your system. If we talk about the disk defragmenter, so disk defragmenter, that is also a type of a fragmentation disk, so that fragments the files or the disk and make the space for the large files to store them in a proper disk or drives. Backup utilities ki baat karein, so backup utilities are the programs, those helps the user to take the backup of the data, like the previous data if it is erased in that condition, or you have just reinstalled your Windows, in that condition you can take the backup of the data, and as you reinstall your Windows, the major settings that you were using earlier, that will come again and used by your system itself. And compression utilities ki agar baat kare hum, then what is compression utilities? कंप्रेशन का मतलब होता है कि किसी भी फाइल या फोल्डर को कंप्रेस करना, यानी उसका साइज रिड्यूस करना. सो लाइक इफ वी हैव एनी फाइल विद अ लार्ज साइज एंड वी वांटेड
to be little smaller. So for that we can compress that file, we can zip it. So in that condition it will become smaller, and when you transfer the file from one computer to another computer, that is going to be very fast in a way when it goes from one to another place. So that kind of software WinZip, you have heard about it. So WinZip is a software which is a example of a compression utility. Disk cleaner ki baat kare, so there are so many disk cleaners also. Those helps the user to clean the hard disk and its drives. Jitne bhi drives hain, agar aap unko clean karna cha rahe hain, unme se junk files, unused files and folders, if you want to clean them, you want to delete them, unused songs, unused data, unused information, documents, so you can clean them so that your computer can have a free space and you can install or you can put up some more usable data in your drives. File management tools, if we just talk on file management tools, so there are some tools, those used to manage the files, those are built by the user in the computer system and they are properly arranged. So anytime the user wants the particular file, the person can search for the file from the Windows Explorer also, and the file is going to be open on the computer screen. So if it is managed properly, then only. So the utility programs helps the user to use the computer system very smoothly, and it happens just because of the utility softwares. Now if we talk on application software, we have the end of system softwares now, and now we will move to application softwares. And the application softwares are the programs, those are designed to perform a group of tasks or the activities for the user. That means the application softwares are the special softwares, we can say, because these softwares are designed to fulfill the requirements and the need of the user. That means jo users hain, unki needs kya hain, unko kis tarah ka software chahiye, unki requirements kya hain, usko dhyan mein rakhte hue jo programmers designs karte hain jo softwares ko, un softwares ko hum application softwares ki category mein put up karte hain. There are some common examples of the application softwares: Word, Excel, MS Word, MS Excel, Tally, Corel Draw, Photoshop, Games and Google Chrome. Maybe you have heard all these softwares, or you have all these softwares in your computer system too, and you know that they having their own specific purpose, isn't it? So whenever we want a specific function to do, for that we use the particular type of software. So we will discuss on them one by one now, application softwares. First of all, word processor. Word processor softwares are the softwares which process on words. That means, ये तो आपको पता ही लग रहा होगा कि जो word processing softwares जो होते हैं, basically, there we just use documents. Text documents, and we can create them, we can edit them, we can manipulate them, we can do editing there, we can delete, add, rearrange, beautify the text. So all these function can be done on the word processor software. So the examples of word processor softwares are like Word, MS Word. So these are some common examples of MS word processor related softwares. Now the next one is the spreadsheet softwares. अगर हम spreadsheet softwares की बात करें तो spreadsheets क्या होती हैं? First of all, spreadsheet होती हैं जो कि rows and columns में divide होती हैं, उसे हम spreadsheet कहते हैं, कुछ इस तरह की sheets, अगर आप लोगों ने देखी होगी अपने Excel पे, ठीक है. और जब ये same rows and columns की बनी हुई sheet, when you see it on the computer system, then it becomes easy. Electronic sheet कह सकते हैं हम इसे, electronic spreadsheet कह सकते हैं हम, ठीक है. So इस तरह से जो हमारी जो electronic spreadsheet होती है, with the help of spreadsheet, we can make the numerical data.
यानी कोई भी डेटा है जो कि नंबर से रिलेटेड है, जैसे कि बिलिंग अगर आपको किसी भी प्रोडक्ट की करनी है तो उसके लिए आप यूज़ कर सकते हैं, रिपोर्ट कार्ड जनरेट करनी है उसके लिए आप इसका यूज़ कर सकते हैं, चार्ट्स क्रिएट करने हैं तो इन सारी चीज़ों के लिए हम लोग स्प्रेडशीट का यूज़ करते हैं, जिसमें कि मोस्ट कॉमनली एग्जाम्पल है MS Excel है, वीजी कैल्क है एंड लोटस है, ये हमारे स्प्रेडशीट के सॉफ्टवेयर्स हैं। नाउ द नेक्स्ट वन इज़ द प्रेजेंटेशन सॉफ्टवेयर्स। प्रेजेंटेशन सॉफ्टवेयर, ये तो आपको पता ही होगा, प्रेजेंटेशन सॉफ्टवेयर्स आर द सॉफ्टवेयर्स विच हेल्प द यूज़र टू मेक प्रेजेंटेशन ऑन द रिलेटेड टॉपिक। जो भी टॉपिक है आपको चाहिए उससे रिलेटेड प्रेजेंटेशन बनानी है तो आप जो है प्रेजेंटेशन टूल्स का इस्तेमाल कर सकते हैं। दीज ऑल एप्लीकेशंस आर नाउ अवेलेबल ऑन द मोबाइल गैजेट्स ऑल्सो, मोबाइल फोन्स ऑल्सो, सो वी कैन प्रिपेयर द प्रेजेंटेशन फ्रॉम आर मोबाइल ऑल्सो। मोबाइल ऐप्स में भी मिल जाती हैं आपको ये सारी एप्लीकेशन इसीलिए। सो प्रेजेंटेशन बनाने के लिए आप किसी भी प्रेजेंटेशन टूल का यूज़ कर सकते हैं, ऐप का यूज़ कर सकते हैं। इन इट यू कैन मॉडिफाई द लेआउट्स, यू कैन गिव द स्लाइड ट्रांजिशंस, यू कैन प्रिपेयर स्लाइड्स, यू कैन गिव द टाइमिंग्स देयर, यू कैन जस्ट पुट सम डेटा इन अ वेरी इफेक्टिव मैनर एंड मोशंस ऑल्सो, एनिमेशंस ऑल्सो यू कैन गिव इन योर प्रेजेंटेशन। सो सम कॉमन एग्जाम्पल्स फॉर द प्रेजेंटेशन सॉफ्टवेयर आर सॉफ्ट मेकर, एक्रोबेट एंड MS पावर पॉइंट। नाउ सम आर डेटाबेस सॉफ्टवेयर आर देयर, दोज आर ऑल्सो कम्स इन द कैटेगरी ऑफ एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर्स। MS Access, Oracle and SQL Server. So these are some examples of the database. Database का मतलब होता है किसी भी particular data से related अगर आपको कोई records prepare करने हैं so उसको हम database कहते हैं। Database is the collection of data. Database is the collection of datas related to one to अनदर रिकॉर्ड फाइल्स, यानी अगर आपके पास एक या एक से ज़्यादा रिकॉर्ड फाइल्स हैं और आप उनको सबको क्रिएट करके एक पूरा डेटाबेस क्रिएट करना चाहते हैं तो उसके लिए आप डेटाबेस सॉफ्टवेयर का यूज़ करते हैं। जैसे कि अगर आपको एक स्कूल है, स्कूल में जितने स्टूडेंट्स हैं उनका एक डेटाबेस बनाना है, सो डिफरेंट डिफरेंट क्लासेस का अलग अलग डेटाबेस बनाएंगे आप, जिसमें कि आप उन सबका जो एक प्रॉपर एक स्कूल के नाम से एक फाइल क्रिएट कर सकते हैं, जिसमें कि आपको आपके स्कूल की हर क्लास का डेटाबेस मिल जाएगा, जैसे कि उनके फादर नेम, मदर नेम, उसके कॉन्टैक्ट नंबर, उनके एड्रेसेस, फ़ोन नंबर, लाइक दैट वे। सो इस तरह के काम के लिए हम लोग डेटाबेसेस का या डेटाबेस सॉफ्टवेयर का इस्तेमाल करते हैं, यूज़ करते हैं। नाउ हेयर आर सम पब्लिशिंग टूल्स ऑल्सो, पब्लिशिंग सॉफ्टवेयर ऑल्सो। पब्लिशिंग सॉफ्टवेयर का मतलब होता है कि कुछ सॉफ्टवेयर जिनकी हेल्प से हम लोग पब्लिशिंग का काम करते हैं। पब्लिशिंग का यानी जैसे कि अगर आपको कोई विजिटिंग कार्ड्स प्रिपेयर करने हैं, वेडिंग कार्ड्स प्रिपेयर करने हैं, या फिर कोई और तरीके कुछ डिज़ाइंस बनाने हैं, लोगोज़ प्रिपेयर करने हैं, सो इस तरीके लिए हम लोग क्या करते हैं, पब्लिशिंग सॉफ्टवेयर का इस्तेमाल करते हैं। डायग्राम्स बनाने हैं, कोई इंजीनियरिंग पिक्चर्स बनानी है हमको, किसी कोई भी जो है कोई प्रोजेक्ट है उसके लिए जो मैप्स बनने हैं या कोई डिज़ाइंस बनने हैं तो उसके लिए हम लोग पब्लिशिंग टूल्स का इस्तेमाल करते हैं। इसमें जो मोस्ट है, जो पॉपुलर है वो कोरल ड्रॉ है, इसके अलावा भी जो MS पब्लिशर है एंड अडोब डिज़ाइन है जिनका हम जो है इस्तेमाल कर सकते हैं। सो दीज ऑल आर द जनरल पर्पज़ एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर। ये हमारे क्या है, एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर तो हैं लेकिन कौन से हैं, जनरल पर्पज़, क्योंकि जैसे हमारे जो एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर होते हैं वो हमारे कुछ तो जनरली यूज़ किए जाते हैं, जैसे कि ये सारे हैं जिनको हम क्या कर सकते हैं, जनरली इनको यूज़ कर सकते हैं, है ना। जनरली ऐसा नहीं है कि पावर पॉइंट का यूज़ सिर्फ आप ही कर सकते हैं घर में रह के, तो आप एक एज अ स्टूडेंट भी कर सकते हैं, टीचर भी है एज अ टीचर कर सकती है, साथ ही कोई कंपनी में जो है कोई मार्केटिंग वाला जो है पर्सन वो भी उसको अपनी जो है प्रेजेंटेशन देने के लिए सेम पावर पॉइंट का इस्तेमाल कर सकता है। सो इसी तरह से यानी ये जो टूल्स होते हैं, ये जो एप्लीकेशंस होती हैं, ये जो है एक मतलब हर किसी पर्सन को ध्यान में रखते हुए बनाई जाती हैं कि जिसका यूज़ इन जनरल हर यूज़र, हर तरह के यूज़र्स एंड हर उम्र के यूज़र्स, हर तरह के काम करने वाले यूज़र्स यूज़ कर सकते हैं।
इसी तरह में एक एप्लीकेशन और है जैसे कि गेमिंग एंड मल्टीमीडिया जो हमारे सॉफ्टवेयर्स होते हैं, जैसे ये मल्टीमीडिया सॉफ्टवेयर प्ले सॉन्ग्स के लिए हो गए, प्ले वीडियोस के लिए हो गए, रिकॉर्डर्स हो गए, साउंड रिकॉर्ड करते हैं, एनिमेटेड जो सॉफ्टवेयर्स होते हैं, इस तरह से ग्राफिक सॉफ्टवेयर्स होते हैं, गेमिंग सॉफ्टवेयर्स होते हैं। सो ये तरह के जो टूल्स होते हैं ये भी तरह के क्या हैं हमारे जो है कुछ इंपॉर्टेंट जो है बहुत ही इंपॉर्टेंट है आजकल की जनरेशन में दीज मल्टीमीडिया सॉफ्टवेयर्स, जिसमें कि गेमिंग सॉफ्टवेयर्स जैसे कि इसमें GTA, YCT, प्रिंस ऑफ पर्शिया, चेस हैं, ये सारे गेम्स कोई भी खेल सकता है। इसी तरह से मल्टीमीडिया सॉफ्टवेयर्स में हमारे जो है जैसे विंडोज़ मीडिया प्लेयर है, गॉम प्लेयर है, जिनका यूज़ जो है जनरली पीपल जो है अकॉर्डिंग टू देयर यूज़, अकॉर्डिंग टू देयर पर्पज़, अकॉर्डिंग टू देयर इंटरेस्ट दे यूज़ देम टाइम टू टाइम। नाउ वी हैव ऑलरेडी डिस्कस्ड ऑन द जनरल पर्पज, नाउ वी विल डिस्कस द अनदर टाइप ऑफ एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर, दैट इज कस्टमाइज सॉफ्टवेयर। कस्टमाइज सॉफ्टवेयर क्या होते हैं? अब कस्टमाइज सॉफ्टवेयर आर द सॉफ्टवेयर्स, दोज आर अनदर टाइप ऑफ एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर एंड दोज आर डिजाइंड फॉर अ पर्टिकुलर कस्टमर ऑर्गेनाइजेशन। दैट मीन्स कस्टमाइज सॉफ्टवेयर आर डिजाइंड वैन एनी पर्टिकुलर कस्टमर और ऑर्गेनाइज डिमांड फॉर द सॉफ्टवेयर एंड वी नीड टू टेल द प्रोग्रामर टू टेल द सॉफ्टवेयर डिजाइनर दैट विच टाइप ऑफ सॉफ्टवेयर डू यू रिक्वायर। वो हमें रिक्वायरमेंट बतानी होती है, लाइक अगर हमें ही कोई कस्टमर है जिसको अपना एक कोई सॉफ्टवेयर चाहिए किसी भी पर्टिकुलर पर्पज़ के लिए, तो हमें जो हमारी रिक्वायरमेंट्स है वो जब हम उन्हें बताएंगे तो देन अकॉर्डिंगली उसको जो सॉफ्टवेयर को जब डिज़ाइन किया जाता है तो कोई भी पर्टिकुलर कस्टमर या ऑर्गेनाइजेशन जो है उसकी जो रिक्वायरमेंट्स हैं ताकि वो उसके अकॉर्डिंग ही प्रिपेयर किया जाए उसको डिज़ाइन किया जाता है, तो वो हमारे कस्टमाइज्ड सॉफ्टवेयर होते हैं। कस्टमाइज्ड सॉफ्टवेयर जो है इसको डेवलप करने के लिए कोई एक सिंगल प्रोग्रामर भी हो सकता है और कोई प्रोग्रामर्स की टीम भी हो सकती है। अगर कोई थोड़ा इजी टूल है, इजी कोई सॉफ्टवेयर है तो इजी कोई ऐप है तो उसको कोई पर्टिकुलर प्रोग्रामर भी बना सकता है, डिज़ाइन कर सकता है। लेकिन अगर कोई बहुत हैवी टूल है जिसमें कि बहुत सारे फीचर्स की रिक्वायरमेंट है और बहुत टेक्नोलॉजी की रिक्वायरमेंट है, बहुत ही सोफिस्टिकेटेड टेक्नोलॉजीज के लिए रिक्वायर्ड है, सो इन दैट कंडीशन अ टीम कैन ऑल्सो बी देयर, अ प्रोग्रामर्स टीम, सो दोज विल बी क्रिएटिंग और डिज़ाइनिंग द सॉफ्टवेयर। सो ये जो सॉफ्टवेयर होते हैं ये कस्टमाइज्ड सॉफ्टवेयर होते हैं। लाइक कि अगर हमारी भी कोई भी कंपनी है तो अगर उसको अभी कोई सेल्स के लिए अपनी कोई पर्टिकुलर जो एक सॉफ्टवेयर चाहिए जहाँ से वो अपनी सेल्स को चेकआउट कर सके कि कितनी सेल्स हो रही है कितनी नहीं हो रही है, तो इस तरह से कोई सॉफ्टवेयर है जो उसने डिज़ाइन किया है जिसमें कि वो उसको बहुत अच्छी तरह से जो है एलैबोरेट कर सके या एक्सप्लेन कर सके या डिज़ाइन कर सके, तो उसके लिए उसे जो जो चीज़ की रिक्वायरमेंट है वो उन्हें बताएगा एंड देन उनके लिए वो सॉफ्टवेयर डिज़ाइन किया जाएगा जिसको वो अपनी ही पर्टिकुलर ऑर्गेनाइजेशन में उसकी ब्रांचेज में इस्तेमाल कर सकते हैं, यूज़ कर सकते हैं। कस्टमाइज सॉफ्टवेयर्स की अगर हम बात करें तो कस्टमाइज सॉफ्टवेयर्स में जो है हमारे जो सॉफ्टवेयर्स होते हैं वो बेसिकली जो है जैसे कि स्कूल है तो स्कूल भी जो है अपने अकॉर्डिंग भी कोई सॉफ्टवेयर डिज़ाइन करवा सकता है, कोई यूनिवर्सिटी जो है अपना जो एक पर्टिकुलर सॉफ्टवेयर डिज़ाइन करवा सकती है कि जिसमें कि जो है हमारा ये सॉफ्टवेयर है और इस सॉफ्टवेयर में जो है ज़्यादातर जैसे कि जो स्कूल्स होते हैं या जो यूनिवर्सिटीज़ होती हैं मोस्टली जैसे कि वो अपनी साइट्स भी कराती हैं, तो इसी तरह से जो है अपने सॉफ्टवेयर्स भी बनवा सकते हैं जिसके थ्रू जो है ईजिली जो उनके जो एम्प्लॉयर्स हैं वो उन सॉफ्टवेयर्स को यूज़ करके जो हेल्प करते हैं उनकी कंपनीज को टू गेट द प्रॉफिट। सो इस तरह से ही हमारे कस्टमाइज्ड सॉफ्टवेयर्स होते हैं। इसके अलावा जो है हमारे एक सॉफ्टवेयर्स और होते हैं स्पेशल सॉफ्टवेयर। अब स्पेशल सॉफ्टवेयर्स क्या होते हैं? नाउ अगर अब हम बात करें स्पेशल सॉफ्टवेयर की कि स्पेशल सॉफ्टवेयर्स क्या होते हैं, तो स्पेशल सॉफ्टवेयर्स आर द सॉफ्टवेयर्स और द अनदर कैटेगरी ऑफ द एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर। यानी जैसे कि जो जनरल पर्पज़ सॉफ्टवेयर्स होते हैं इसी तरह से स्पेशल या स्पेसिफिक पर्पज़ एप्लीकेशन सॉफ्टवेयर्स भी होते हैं जिनको कि स्पेशली डिज़ाइन किया जाता है ना,
जिनको कि क्या किया जाता है, स्पेशली डिज़ाइन किया जाता है। तो स्पेशली डिज़ाइन करने के लिए कि जैसे कि अगर क्या है, जैसे कि कंपनी है तो उसने कि क्या एक स्पेशल सॉफ्टवेयर डिज़ाइन कर दिया जिसके लिए कि जो उसके लिए मतलब ये किसी पर्टिकुलर ऑर्गेनाइजेशन के कहने पे नहीं बने, जैसे कस्टमाइज है, कस्टमाइज बिकॉज एप्लीकेशन जो है वो जो है सॉफ्टवेयर जो है वो भी स्पेशल होते हैं, बट द थिंग इज वो जो है क्या है वो डिमांड पे बनाए जाते हैं कस्टमाइज जो है। लेकिन जो स्पेशल सॉफ्टवेयर होते हैं इनको भी प्रोग्रामर्स जो है किसी एक स्पेशल पर्पज़ के लिए, किसी पर्टिकुलर पर्पज़ के लिए बनाता है। जैसे कि अगर अकाउंटिंग पर्पज़ की बात की जाए तो आपने सुना होगा टैली सॉफ्टवेयर का नाम सुना होगा। तो टैली का जो सॉफ्टवेयर है ये एक स्पेशल पर्पज़ सॉफ्टवेयर है, क्योंकि इसको जो डिज़ाइन करने के पीछे जो प्रोग्रामर्स का जो पर्पज़ था वो ये था कि जो लोग जो हैं जिस तरह का जो अकाउंटिंग वर्क करना चाहते हैं, जो अकाउंटिंग से रिलेटेड हैं, तो इस तरीके के जो लोग हैं उनके लिए अकाउंट्स का जो वर्क करना वो ज़्यादा ईजी हो जाए, क्योंकि एक्सेल पे भी हो सकता है बट वो उतने फीचर्स अवेलेबल नहीं हैं और उतनी ज़्यादा अच्छी तरह से नहीं कर सकते हैं। सो फॉर मोर रिलायबल सॉफ्टवेयर दे हैव जस्ट मेड टैली सॉफ्टवेयर फॉर द अकाउंटिंग मैनेजमेंट। इसके अलावा जैसे कि रिजर्वेशन सिस्टम की बात करें तो उसमें जैसे कि आपने ऐप्स या सॉफ्टवेयर्स देखे होंगे, जैसे कि कई बार साइट्स बनी होती हैं, जैसे कि मेक माई ट्रिप का सुना होगा आपने, त्रिवागो का सुना होगा, इसी तरह रेड बस सुना होगा, तो ये भी क्या है एक तरह की सॉफ्टवेयर्स ही हैं। तो ये सब जो सॉफ्टवेयर्स हैं ये सब क्या है आपके जो है पर्टिकुलर जो है किस चीज़ के लिए है, जैसे रिजर्वेशन सिस्टम के लिए है कि जिससे कि जो है अगर आपको कहीं पर ट्रिप कर रहे हैं तो आप जो है अगर होटल का रिजर्वेशन कर सकते हैं, या फिर जो है इसी तरह से आप लोग जो है बस का, ट्रेन का, एयरप्लेन्स का जो है अपना जो भी रिजर्वेशन सीट्स को रिजर्व्स कर सकते हैं। सो इस तरह से जो है ये सारी जो है रिजर्वेशन सिस्टम की जो है क्या है एक कैटेगरीज में आते हैं। तो इस तरह से जो है आपका देखा जाए तो अटेंडेंस सिस्टम भी बनाया जा सकता है कि जिसमें कि एक पर्टिकुलर स्कूल के लिए बना दिया उन्होंने एक अटेंडेंस टाइप का एक सॉफ्टवेयर बना दिया जिसमें कि हर स्कूल उस सॉफ्टवेयर को यूज़ कर सकता है, जिसमें कि अटेंडेंस ली जा सकती है, चाहे वो अटेंडेंस उनके स्टूडेंट्स की हो, या फिर जो है कोई ऐसा सॉफ्टवेयर जो देखा होगा आपने कि जिससे कि प्रॉपर जो है जो उनके एम्प्लॉयर्स हैं उनकी जो है क्या किया जा सके, उनका जैसे कि वो अगर जब जैसे ही वो अपने ऑफिस में पहुंचते हैं तो वो जैसे ही अपना कि एक यस करेंगे कि यस आई एम इन द ऑफिस, तो यानी उनकी टाइमिंग सेट हो जाती है जिससे कि उनका जो है प्रॉपर जो उनके वर्किंग आवर्स हैं उनको मॉनिटर किया जा सकता है, वो कितने प्रॉपर टाइमिंग पे अपनी साइट्स पे पहुंच रहे हैं, कब वो अपने प्रॉपर जैसे स्कूल्स पे पहुंच रहे हैं जहां उनका ऑफिशियल एरिया है वहां पहुंच रहे हैं, कितने टाइम तक वो वर्क कर रहे हैं, देन कहां वो वहां से आउट हो रहे हैं यानी फिर कब वहाँ से बाहर जा रहे हैं या उनको फिनिश ऑफ कर रहे हैं। तो इस तरह के जो हैं ये कुछ सॉफ्टवेयर्स हैं। इसी तरह से जो है आपके जो एचआर मैनेजमेंट कुछ सॉफ्टवेयर्स होते हैं जो कि क्या करते हैं कि जो डिटेल्स ढूंढते हैं जितने भी जो एम्प्लॉयज़ हैं और उनको जो है गैदर करके उनका एक रिकॉर्ड मेंटेन करते हैं, तो इस तरह के कुछ सॉफ्टवेयर्स होते हैं। इसी तरह से जो है कुछ पेरोल सिस्टम के जो सॉफ्टवेयर्स होते हैं जो कि क्या करते हैं वो सॉफ्टवेयर क्या मैनेज करते हैं कि जो पीपल हैं जिनकी जो उनकी मंथली सैलरी स्लिप बनाना, उनकी एनुअल सैलरी रिपोर्ट्स क्रिएट करना, या फिर जो उनकी टैक्स की डिटेल्स हैं, इस तरह से जो है उनको मतलब पूरा उनका डेटा को रखना अपने जो है उसमें अपने अंडर रखना, उस पर एक जो है उनका एक लुकआउट रखना। सो इस तरह से जो है ये सारे स्पेशल सॉफ्टवेयर्स डिज़ाइन किए जाते हैं। तो